सब फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हुआ है, तो गाइस दे दिया हमको। कि हम सोचा ही नहीं कि शिवा भाई मेरा पास। हेलो गाइस, वेलकम बैक इन माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस सब बोल रहे हैं कि मेरा जो साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं होता। तो गाइस जो शिवा भाई टोटो वाला है उसका पास एक माइक है, तो गाइस जो सेकंड हैंड माइक हम जा रहे हैं अभी खरीदने। तो गाइस चलिए देखते हैं कि गाइस कैसा है वो माइक। तो साउंड क्वालिटी बहुत, गाइस बोल रहे हैं कमेंट बॉक्स में कि साउंड क्वालिटी मेरा अच्छा नहीं होता है। तो गाइस अभी जा रहे हैं हम एक माइक लेने, और जो मेरे साला ड्राइविंग कर रहा है। शिवा भाई जो है वो पैसे नहीं लिया। तो गाइस चलिए, तो लगा कि हम गाइस आपको वॉइस सुनाएंगे जरूर। तो गाइस देखते हैं कि कैसा वॉइस साउंड क्वालिटी। तो अभी शिवा भाई हमको दे ही दिया है, सब फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हुआ है, तो गाइस दे दिया हमको। तो गाइस देखते हैं कि साउंड कैसे होता है। तो गैस लगाना पड़ेगा, और गैस आप लोगों को भी हम दिखाएंगे। तो गैस ये हम कभी चलाया नहीं, तो शिवा भाई हमको दिया, तो उसको हम पैसे देने वाला था, तो बोल रहा है कि नहीं पैसे नहीं लगेगा। तो गैस आप लोगों का पास, तो गैस आए गया घर में हम, तो गैस अभी खोल के देखेंगे तो गैस क्या क्या है इसका अंदर। तो गैस देखिए तो क्या क्या है यहाँ में देख सकते हैं। तो गैस अभी इसको खोलेंगे, खोलने के बाद पता चलेगा कि क्या क्या चीज़ है अंदर में और क्या है नहीं है। वो गाइस कुछ है वो अच्छा ये सब है जो इसके अंदर होगा शायद सब। तो गाइस हम तो कभी नहीं चलाया, तो गाइस इसके अंदर ही हो सकता है गाइस। तो क्या क्या है चलिए देखते हैं। वाओ गाइस नाइस, क्या है गाइस जो है हो गया आपका बैटरी, और क्या क्या है वो अच्छा ये जो है आप लगा सकते हैं साइड में। और ये हो गया बैटरी, चार्जर वाला बैटरी, मतलब ये हो गया लीड जो मोबाइल में लगता है। वायर दिया लंबा, तो लंबा वायर में आप दूर भी सपोर्ट कर सकते हैं, दूर से भी कनेक्शन होगा। अगर स्टैंड में आप दूर में रख दिया और माइक आपका साइड में लगा दिया तो ऐसे भी हो सकता है गाइस। तो गाइस ये सब मिला के सब गाइस देख सकते हैं ये सब चीज़ है। ये हो गया आपका वायर हो गया लंबा, तो ये हो गया माइक, ईयरफोन और लीड, ये हो गया बैटरी सपोर्ट और सब कुछ है गाइस। तो ये सब जो है, और गाइस ये मोबाइल से हम चला रहे हैं, आईडी हम चला रहे हैं। और गाइस ये देख सकते हैं जो मोबाइल में वीडियो कर रहा है उसमें वीडियो